पाजी रतन टाटा ने आपकी वीडियो अगर देख ली ना तो बेचारा रो पड़ेगा यार। पाजी इस गाड़ी के लिए 3 साल के लिए 70,000 पे करना एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, क्या बोलोगे आप? सब मेरी फैमिली वी आर बैक विद अदर सुपर डुपर व्लॉग्स। तो गाइस आज आपको फिर से लेकर आऊँ गुरु कृपा मोटर्स पे एंड आज के व्लॉग में आपको एक न्यू कार कलेक्शन दिखाने वाला हूँ। बुलाओ तो अपने भाई को। पाजी आइए। हेलो नमस्ते सत श्री अकाल व्यूअर्स, कैसे हो जी? लेते भाई। अरे अब कोरोना अब तो कोरोना ही हो गया है। सही है, अब तो फाइनली अब तो खत्म होने वाला है। ठीक है, वैक्सीनेशन आ गई है, सब चीज़ें ओके है। तो इसलिए हमने सोचा हाथी मिला ले। बिल्कुल पाजी, बिल्कुल। ये तो भाई को मिस किया नहीं गया। अरे सर आपको तो हम मिस करते रहते हैं, रोज आपको देखते रहते हैं कि हाँ भाई साहब आएंगे टाइम निकाल के और हमारी गाड़ियाँ शूट करेंगे। अच्छा जी पाजी, सब बढ़िया? सब बढ़िया, फर्स्ट क्लास। पाजी जो भी गाड़ी दिखा रहे हैं A to Z फाइनेंस हो जाएगी? सारी गाड़ियाँ फाइनेंस हो जाएंगी। ओके। एक सिर्फ जो सबसे कम बजट की गाड़ी आज रहने वाली है वो 2008 मॉडल वैगनर। बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन देनी है। उसको फाइनेंस नहीं करा पाऊंगा, बाकी सारी गाड़ियाँ फाइनेंस करा दूँगा। एंड कॉस्टिंग स्टार्टिंग कितने से होने वाली है? मात्र आज हम जो कॉस्टिंग करेंगे 75,000 रुपये से। 75,000 में। तो गाइस आज के व्लॉग में हम आपको 75,000 की कार दिखाने वाले और आज के व्लॉग में हम आपको ब्रांड न्यू कार्स दिखाने वाले 2020 मॉडल 0 किलोमीटर ड्रिवन एकदम ब्रांड न्यू कंडीशंस में कार है, वो अभी आपको वीडियो में दिखाएंगे। इसके अलावा गाइस आप जल्दी जाके मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए क्योंकि वहाँ पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिल जाता है कि कौन सा नया कार का व्लॉग आने वाला है, चाहे फिर वो किसी भी सेगमेंट का हो। और कोई भी आपको डिटेल चाहिए किसी कार के रिगार्डिंग, पाजी का नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप कांटेक्ट कर ले एंड वहाँ पे आप बात कर सकते हैं। और पाजी शोरूम जो है 7 डेज ओपन रहता है। 7 डेज ओपन रहता है। जो भी आप कॉल्स का भी टाइमिंग देखते हैं सुबह 11 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक फ़ोन कर सकते हो जी। ओके। एंड बता दूँ जितनी भी हम गाड़ी दिखा रहे हैं सबके साथ आपको वारंटी मिलेगी 6 मंथ्स की, एक्सेप्ट उस वैगनआर के जो कि 75,000 रुपीज़ की। हमने आपको बता भी दिया वैगनआर हम आपको देने वाले 75,000 में, लेकिन उसमें भी पाजी से थोड़ा नेगोशिएट कराएंगे। क्यों पाजी? सब नेगोशिएशन मैंने पहले बता दिया वीडियो स्टार्ट करने से पहले नेगोशिएशन होगा उसमें। चलो देखेंगे, 1,000-2,000 रुपये वाली कोई मनाही नहीं है। ठीक है। तो चलिए गाइस चलते हैं, शुरू करते हैं आज की इस व्लॉग को। सो गाइस आज के व्लॉग की आपको सबसे पहली गाड़ी दिखा रहा हूँ जो कि ब्रांड न्यू 2020 मॉडल 0 किलोमीटर ड्रिवन कार है, वो है आपकी टाटा की टिगोर। पाजी डिटेल्स बताओ इस गाड़ी का, फीचर बताओ। टाटा की टिगोर बेसिकली सर आप देख रहे हो बेस मॉडल में ये गाड़ी रहेगी। डीजल के अंदर ये गाड़ी रहने वाली है और 0 माइलेज कार है। ठीक है। डीजल में अब टाटा की जो गाड़ियाँ हैं वो नहीं आ रही, ओनली पेट्रोल में आ रही है। ठीक है। ये BS4 व्हीकल है जितने भी हैं। कुछ गाड़ियां जो थी BS4 की वो रजिस्टर्ड नहीं हो पाई थी, जो कि अभी 4-5 दिन पहले ही डिसीजन आया है कि रजिस्टर्ड हो जाएंगी। तो हमारे पास 7-8 गाड़ियों का लॉट जो था वो बचा होता पिछली गाड़ियों में से। ओके। ये उन्हीं में से एक गाड़ी है। टाटा की टिगोर नई गाड़ी की कॉस्टिंग आती थी 7.5 लाख रुपये डीजल में। हाँ जी। 1000 सीसी का इसका इंजन रहता है। एवरेज पे आप आ जाओगे 22+ एवरेज देगी है, 22 से 25 की एवरेज देगी। सीरियसली 22 से 25 की डीजल में देती है, कंपनी क्लेम करती है 28-30 की। अच्छा ठीक है। 22-25 की एवरेज देगी ये गाड़ी आपको। डीजल के अंदर रहेगी 0 माइलेज। 2020 मार्च की रजिस्टर्ड है, जो निकल चुका है 2020 मार्च। एंड अब लाइक 2021 चला, तो मतलब जो लेगा वो फर्स्ट ओनर बनेगा इसमें? फर्स्ट ओनर नहीं बनेगा सर, ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। ऑलरेडी तब रजिस्टर्ड करा ली गई थी, है 0 माइलेज, चली नहीं है, अनयूज्ड कार है। आप बनोगे ऑन बुक सेकंड ओनर, बाकी गाड़ी अनयूज्ड है। नई गाड़ी शोरूम पे 7.5 की थी, हमारे पास आ जाओ 5.25 लाख रुपए की गाड़ी ले जाओ। और उसमें भी थोड़ा बहुत नेगोशिएट हो ही जाएगा, जो बेस्ट है। कोई 1,000-2,000 रुपये वाला लंबा चौड़ा नहीं होगा। टाटा की जो गाड़ियाँ बता रहा हूँ इसमें लंबा चौड़ा कोई नेगोशिएशन नहीं है। ठीक है, लेकिन हो जाएगा ऑलरेडी मैं इसमें आपको डिस्कस। मोहित भाई का ब्लॉग देख के आ रहा हूँ ना, मैं बोल रहा हूँ ना पाजी जरूर करेंगे, बस बोलते हैं कर देंगे। मोटा जरूर करेंगे जरूर पक्का। हाँ जी। सो गाइस नेक्स्ट अब आपके आ गया टाटा की पाजी टियागो। ये तो टियागो है ना सर? टाटा की जेस्ट, सॉरी फिर से कंफ्यूजन, ये टाटा की जेस्ट है पाजी। रतन टाटा ने आपकी वीडियो अगर देख ली ना तो बेचारा रो पड़ेगा यार। नहीं यार ऐसे मत बोलो यार पाजी, एक्चुअली यार टाटा की गाड़ी चलाई नहीं ना। और पता है सारी गाड़ी की हम लुक करें, टाटा की सारी गाड़ी ना एक जैसी लगती है लुक वाइज। बेसिकली सर ये गाड़ियाँ जितनी भी है ना टाटा की, ये सारी गाड़ियाँ जितनी भी टाटा की आप देख रहे हो, तो ये सारी गाड़ियाँ जो है सर इनके अंदर जो मतलब फीचर्स वगैरह आप सारी चीज़ें देखोगे ना सर, स्टीयरिंग जो पोर्शे के अंदर यूज़ होता है वो टाटा की गाड़ी में इसमें यूज़ हो रखा है। बेसिकली ये एक ही प्लांट पे बन रही है, जहाँ लैंड रोवर भी बन रही है, पोर्शे भी बन रही है और टाटा की गाड़ियाँ भी बन रही है। भाई ये मत बोल देना कि टाटा पोर्शे का स्टीयरिंग लगा है। बॉश का स्टीयरिंग लगा हुआ है, वही पोर्शे में लगा है और वही इसमें लगा है। अच्छा ठीक है। बेसिकली बॉश दे रहा है। हाँ, पोर्शे को भी बॉश देगा, इनको भी बॉश देगा, मतलब एक ही प्लेटफॉर्म पे गाड़ियाँ रेडी हो रही हैं। अच्छा पाजी डिटेल बताओ इस गाड़ी की। 2020 रजिस्टर्ड, एज यूजुअल मार्च की, 0 माइलेज गाड़ी। नए की आप कॉस्टिंग करोगे प्राइस की 7.25 लाख रुपये की थी शोरूम पे, छोटा मोटा 20-25 हज़ार रुपये डिस्काउंट भी होगा। 7.5 लाख रुपये की हमारे पास आते हो 5.5 लाख रुपये की गाड़ी ले जाओ, बाकी जो डिस्काउंट होगा पाजी कर देंगे। फर्स्ट ओनर ऑलरेडी है और खाली फाइनेंस भी दिल्ली NCR के लिए होगा।
जो भी भाई फ़ोन करे दिल्ली एनसीआर के लिए फ़ोन करे, टाटा के लिए, बाहर के लिए ना करे फ़ोन, वो फिर दोबारा से टैक्स भरेगा। जो 2 लाख 2.5 लाख रुपये सस्ती मिल रही है वो दोबारा से टैक्स भर के उतनी महंगी पड़ जाएगी। ओके ठीक है। इसलिए ये सारी टाटा वाली गाड़ियाँ खाली दिल्ली और एनसीआर वाले भाइयों के लिए। नेक्स्ट अब आपके आगे टाटा की टियागो। पाजी ये तो टियागो ही है ना? ये टाटा की टियागो है, ठीक है। 8614 नंबर है, XZ है। इन गाड़ियों के भी नंबर इशू हैं, वो आप देख रहे हो 8623। नंबर प्लेट अभी हाई सिक्योरिटी वाली हमने लगानी है, इसके अंदर पड़ी हुई है ऑलरेडी। ठीक है, ठीक है जी। 8614 गाड़ी का नंबर है, टाटा टियागो एज यूजुअल 2020, 0 माइलेज डीजल के अंदर। टॉप आता है XZ प्लस, ये टॉप से एक नीचे XZ गाड़ी है। सर इसके अंदर फीचर्स पे आप आ जाओगे, फॉग लैम्प मिल जाएगा, डीफॉगर मिल जाएगा, AC हीटर मिल जाएगा, अलॉयज भी है इसमें? अलॉयज भी मिल जाएंगे आपको, फाइबर अलॉयज आते हैं बेसिकली इसके अंदर। ओके। और इसके अंदर आपको बैक पे वाइपर भी मिल रहा है सर, डीफॉगर भी मिल रहा है, हरमन गार्डियन का सिस्टम भी मिल रहा है, स्टीयरिंग साउंड कंट्रोल भी मिल रहा है। हरमन गार्डियन का वही स्टीरियो सिस्टम है जो सारी इनकी गाड़ियों में, जैगवार में भी लगा आता है, सारी गाड़ियों में लगाता है, यही टाटा में भी लगा हुआ आता है। साउंड क्लैरिटी वगैरह आप देखोगे तो अलग से ही है इनकी, बहुत। लेकिन जो उनमें लगा होगा फिर वो तो काफ़ी हाई एंड होगा, अगर हम इससे कंपेयर करें। यार कहाँ ये गाड़ी और कहाँ वो जैगवार है यार? दोनों सेम है, दोनों के हरमन गार्डियन के लगे हुए हैं भाई। ये भी पाजी बोल रहे हैं वीडियो में कि जैगुआर हरमन गार्डियन के ही है। हरमन गार्डियन के उसमें चाहे हायर मॉडल लगा होगा पर है हरमन गार्डियन, मतलब उसी ब्रांड का, मतलब ब्रांड वही है, जैगुआर में हम बिल्कुल एग्जैक्टली। ठीक है पाजी। इसी कॉस्टिंग की बात करें 5,60,000 रुपये, और नई गाड़ी शोरूम पे 7 की एंड 0 किलोमीटर ड्रिवन, 0 माइलेज, 2020 मार्च की रजिस्टर्ड। कहने का तरीका मंथ काउंट करते हो तो अब ये है 10 महीने निकल चुके हैं इसके। ठीक है। दिल्ली के अंदर वैलिडिटी की बात करते हैं तो 9 साल 2 महीने बचे हैं इसके। एंड गैस बात करें, ये तीनों जो हमने आपको गाड़ी दिखाई है, शुरुआत हमने सोचा कि ब्रांड न्यू कार से करें, तो तीनों जो आपकी 0 किलोमीटर ड्रिवन कार है, तीनों 0 माइलेज है, BS4 वाले व्हीकल है। ठीक है। नेक्स्ट अब आपके आ चुके हैं Hyundai की ग्रैंड आइटन बाइक से पाजी, लेटेस्ट आएंगे सर। ग्रैंड आइटन आप देख रहे हो डीजल के अंदर, 2015 मॉडल स्पोर्ट्स डीजल। ठीक है। 65,000 चली है, विद सर्विस हिस्ट्री के साथ है, दिल्ली नंबर रजिस्टर्ड है, फर्स्ट ओनर है। ठीक है जी। आप देख भी सकते हैं, सर्टिफाइड है महिंद्रा फर्स्ट चॉइस पे। जो भी आप मेरे से गाड़ी की डील करते हो वारंटी के साथ लोगे, स्टैंडर्ड 1 ईयर की वारंटी दे दूंगा इंजन ट्रांसमिशन की इसके अंदर आपको। ठीक है। प्लस गाड़ी नॉन एक्सीडेंटल रहेगी। कॉस्टिंग बाजी 3,75,000 रुपये सर इसकी कॉस्टिंग है। डीजल के अंदर रहेगी, 65,000 चली हुई, व्हाइट कलर के अंदर गाड़ी दे रही हो, स्पोर्ट्स वेरिएंट है इसका, सिंगल ओनर है, फर्स्ट ओनर है। ठीक है। सो गाइस नेक्स्ट अब आपके आ चुके हैं Hyundai ग्रैंड आइटन सिल्वर कलर में। पाजी डिटेल्स पे आएंगे हम। सर 2017 मॉडल आप ग्रैंड आइटन देख रहे हो, स्पोर्ट्स के अंदर पेट्रोल में रहने वाली है। ठीक है। 32,000 ड्रिवन है, विद सर्विस हिस्ट्री के साथ है, दिल्ली नंबर रजिस्टर्ड है, फर्स्ट ओनर है। पेट्रोल के अंदर 2017, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको गाड़ी मिल रही है, स्पोर्ट्स वेरिएंट। ठीक है। इसमें आपको कंपनी फिटेड अलॉय मिल रहे हैं, फॉग लैम्प मिल रहे हैं, डीफॉगर मिल रहा है, AC हीटर मिल रहा है, क्लाइमेट कंट्रोल मिल रहा है, सारी चीज़ें मिल रही है सर। एंड बेसिकली आपके ऑटोमेटिक वर्जन है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के अंदर। पेट्रोल के अंदर आप ये गाड़ी देख रहे हो, छोटा सा प्राइस रखा हुआ है 5.5 लाख रुपए, जो कि छोटा मोटा नेगोशिएशन भी होगा, कोई भाई के चैनल के थ्रू आएगा मोहित भाई। एंड भाई बात करते हैं, ये आपकी 5 साल के लिए फाइनेंस हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। ठीक है। अब सारी गाड़ियाँ 5 साल के लिए फाइनेंस हो जाएंगी। ठीक है। जो भी मैंने आपको दिखाई, एक्सेप्ट एक ग्रैंड आइटन जो है 3 साल के लिए हो पाएगी, 3 से 4 साल के लिए, बाकी सारी गाड़ियाँ जो है पूरी 5 साल के लिए फाइनेंस हो जाएगी। अब आपके चाहिए Honda Amaze वाइट कलर में, पाजी डिटेल्स पे आएंगे। सर होंडा अमेज आप देख रहे हो, 2018 मॉडल है, दिसंबर मंथ की कार है, पेट्रोल में चली हुई गाड़ी है। हाँ जी। 9,500-10,000 किलोमीटर चली हुई है, पेट्रोल के अंदर। SMT आप देख रहे हो। ठीक है। ये सर अगर आप इसकी आउटलुक भी देख रहे हो, अलॉयस वगैरह सब ये आउटसाइडेड फिटिंग हो रखी है, प्लस कॉन्टिनेंटल्स के चारों टायर भी गाड़ी में नए डले हुए हैं। ओके। चारों कॉन्टिनेंटल्स के टायर डल रहे हैं, कंपनी फिटेड साउंड सिस्टम आपको मिल रहा है गाड़ी के अंदर। प्राइसिंग की हम इसकी बात करते हैं 6,40,000 रुपये, जो कि छोटा मोटा बाइक के चैनल के थ्रू कोई आएगा, 1,000, 2,000, 5,000 वाली कोई कसम नहीं खाई, नेगोशिएशन होगी। एंड फाइनेंस की भी हो जाएगी? बिल्कुल फाइनेंस होगी। 2018 दिसंबर, SMT पेट्रोल। इस कार के हम डिटेल पे डिटेल बताओ गाड़ी की। सर होंडा अमेज न्यू शेप, दोनों गाड़ियाँ न्यू शेप के अंदर थी। ये 2019 मॉडल है, पेट्रोल के अंदर SMT। ये चली हुई है 14,500-15,000 किलोमीटर, फर्स्ट ओनर गाड़ी आप देख रहे हो। उसके अंदर जो मैंने आपको आस्किंग बताया था 640, इसके अंदर जो आस्किंग आ जाएगा 635। एंड पाजी बात करें कितने किलोमीटर ड्रिवन है ये सर 15,000 किलोमीटर चली है, 14,500-15,000 चली है। पिछली वाली गाड़ी 9,500-10,000 चली थी, बट उसके अंदर जो था अलॉय वगैरह बाहर से लगे, 18 दिसंबर की है, ये 19 की। ओके ठीक है। सिंगल ओनर गाड़ी है भी? सिंगल ओनर SMT वेरिएंट आप देख रहे हो, न्यू शेप, सारी गाड़ी ओरिजिनल। एंड गाड़ी नेक्स्ट आपके आती है Hyundai की Elite i20। Hyundai की i20 आप देख रहे हो, एलीट 2017 मॉडल है, दिसंबर की। ठीक है। 2017 दिसंबर की, 33,000 चली है, विद सर्विस हिस्ट्री के साथ है। स्पोर्ट्स वेरिएंट देख रहे हो आप, डीजल के अंदर ही गाड़ी। ओके। टायर वगैरह भी देख रहे हो सर, बिल्कुल इसके काफ़ी जब जैसे देखो नए जैसे पड़े हुए हैं। गाड़ी एज यूजुअल सर्टिफाइड कार विद वारंटी,
नॉन एक्सीडेंटल, नॉन ऑटोमेटेड, टेम्पर, हर चीज़ की शॉर्टी गारंटी रहेगी हमारे पास। ठीक है जैसे मोहित भाई आपको भी पता है और सारे व्यूअर्स को पता है। एंड गैस बता दूं कि जो भी गाड़ियाँ को दिखाई जा रही है सारी नॉन एक्सीडेंटल, नॉन मीटर टेम्पर्ड है, लेकिन तसल्ली के लिए शोरूम में लेके जाके चेक कराना चाहते हो लेके जा सकते हो, कोई दिक्कत बिल्कुल लेके जाओ, कोई नंबर प्लेट भी हाइड नहीं है, ओपन मार्केट है, आप जैसी हिस्ट्री चेक कराना चाहो वैसे कर लो। मेरे को कहोगे मैं भी तसल्ली करा दूंगा, और जैसे चाहते हैं वैसे कस्टमर को हम। पापा जी डिटेल्स पे आएंगे इस गाड़ी के, कौन सा मॉडल है? 2017 दिसंबर मंथ की कार, डीजल के अंदर 33,000 चली हुई, i20 एलीट स्पोर्ट्स न्यू शेप एंड सिंगल ओनर गाड़ी है जी। कॉस्टिंग पापा जी इसकी? कॉस्टिंग के सर हम इसके आ जाते हैं 6,35,000 रुपये। ओके ठीक है जी। खैर इसकी डिटेल्स हो गई है। साथ में आपकी आ गई है महिंद्रा की TUV 300। जी सर, महिंद्रा की TUV 300 आप देख रहे हो, 2017 रजिस्टर्ड है, 58,000 चली है। हाँ जी 58,000 चली है सर। इसके अंदर चारों टायर अभी हमारी तरफ से न्यूली इंस्टॉल्ड हुए हैं, और T8 ऑटोमेटिक है ये सर। ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है, ऑटोमेटिक वेरिएंट है, AMT कहते हैं बेसिकली इसे। ओके AMT बेस्ड गाड़ी है, और गाड़ी जो है 58,000 चली है। छोटा मोटा बम्पर वगैरह रनिंग मोटर एक आध कोई पीस होगा जो पेंट हुआ होगा, बाकी गाड़ी जो है नॉन एक्सीडेंटल है। कोई भी गाड़ी हमारे पास जो आप यहाँ देख रहे हो सारी गाड़ियाँ नॉन एक्सीडेंटल होती हैं। बेसिकली पेंट एक आध पीस ज़रूर हो जाता है। अब ये सपोज अब ये लाइट है, अब ये मुझे चेंज करानी पड़ जाए, या कोई चीज़ चेंज करानी पड़ जाए, तो इसको मैं एक्सीडेंटल काउंट नहीं करूँगा। ठीक है। और आप आज की डेट में अपनी गाड़ी भी कोई यूज़ कर रहे होगे, आपकी गाड़ी पे आज एक कोई छोटा सा पत्थर लग जाता है, ये इस पर टक आ जाता है, आप ये चेंज कराने जाते हो, तो आप अपने पैसे तो नहीं खर्च करोगे, इंश्योरेंस क्लेम लोगे, कंपनी में जाओगे वहाँ पे तो जॉब कार्ड खुलेगा, जी हाँ क्लेम में गाड़ी आई है और लाइट चेंज हुई है। इसको हम एक्सीडेंटल काउंट नहीं करेंगे। मैं इस गाड़ी के लिए नहीं बोल रहा, मैं यूज्ड कार मार्केट की आपको बात बता रहा हूँ। कुछ भाई सोचते हैं कि गाड़ी क्लेम पे अगर गई होगी तो लाइट चेंज हुई है तो एक्सीडेंटल। ये लाइट बम्पर ये सारी चीज़ें एक्सीडेंटल में नहीं आती। एक्सीडेंटल में आएगा कोई पिलर अपरन तो नहीं छिड़ गया गाड़ी के अंदर, कोई दरवाज़ा तो नहीं चेंज हो गया, कोई बोनेट तो नहीं चेंज हो गया। गाड़ी सारी ये छोटी मोटी टचअप तो दिल्ली के अंदर मिलना ही मिलना है, वो तो है पता। बाकी मेरे यहाँ जो भी गाड़ी है सर्टिफाइड है, नॉन एक्सीडेंटल है, कह के हर चीज़ की गारंटी शॉर्टी है। अपा जी डिटेल दे देगा भाई इसकी? 6.25 लाख रुपए की चारों टायर भाई सब नए दे रहे हैं, 58,000 चली है, विद रिकॉर्ड है, सारी गाड़ी जेन्युइन है। प्लस जो भी गाड़ी मेरे यहाँ से डन करोगे पहली सर्विस हम करा के देंगे फ्री कॉम्प्लीमेंट्री, प्लस 1 ईयर की वारंटी देंगे 2015-16 मॉडल के बाद की गाड़ी। एलवा जी बात करें जो 1 ईयर की वारंटी हम दे रहे हैं मतलब सब गाड़ी में, मतलब एक एक्सेप्ट उसको छोड़ के कौन सी? 75,000 वाली हो, वैगनार को छोड़ के सारी गाड़ियों पे, प्लस इंजन ट्रांसमिशन की ये वारंटी है। आप चाहो पूरी गाड़ी की वारंटी लेना चाहते हो, जैसे न्यू कार शोरूम पे मिलती है वो भी मिल जाएगी, उस पर आपकी 5-7 हज़ार रुपये की कॉस्ट बढ़ जाएगी। पूरी गाड़ी पे जैसे न्यू कार शोरूम पे वारंटी आती है वैसी। ठीक है। तो अगर नेक्स्ट आपके आ चुके हैं ब्रेजा, डिटेल बताओ इस गाड़ी की। सर मारुति की ब्रेजा आप देख रहे हो, 2018 मॉडल, डीजल के अंदर ये रहने वाली है, और ZDI वेरिएंट है। ZDI के अंदर हम फीचर्स पे आ जाते हैं, इसमें कंपनी में अलार्म्स मिल जाएंगे आपको, प्लस इसके ऊपर स्टीयरिंग साउंड कंट्रोल मिल जाएगा, AC डी फॉगर, AC हीटर, क्लाइमेट कंट्रोल, सारी चीज़ें मिल जाएंगी आपको, फॉग लैंप्स वगैरह जैसे सर आते हैं गाड़ी के अंदर। हाँ जी। आस्किंग की बात करते हैं, 8.25 लाख रुपये आस्किंग है, चारों टायर गाड़ी के अंदर न्यूली इंस्टॉल्ड हुए। ओके ठीक है जी, ये वीडियो में आपके लास्ट भी शूट हुई थी, कुछ कारणों करके हमने ये गाड़ी जो थी फाइनेंस पे कर रखी थी, वो फाइनेंस हुई नहीं, इसलिए अब दोबारा सेल पे लगाई है। कुछ कस्टमर्स की प्रोफाइल ऐसी रहती है कि फाइनेंस नहीं हो पाती। उसकी कॉस्टिंग 75,000 रुपये है। तो वैगनर गाड़ी है, 8 मॉडल वैगनर, भाई साहब छोटा मोटा मेकअप लिपस्टिक बिंदी करानी पड़ेगी गाड़ी की, जिसे हमारी लैंग्वेज में कहेंगे, छोटा मोटा डेंट पेंट हल्का मोटा कराना पड़ेगा, 4-5 पीसेस पे डेंट, मतलब जो भी गाड़ी है मतलब एकदम ओरिजिनल कंडीशन में, ओरिजिनल कंडीशन में है। प्लस किसी गवर्नमेंट गृह मंत्रालय के अंदर से ही गाड़ी यूज़ हो रही थी। फर्स्ट ओनर शुरुआत से लेकर आज तक की फर्स्ट ओनर है। CNG लगी हुई है, CNG पेपरों पर नहीं है। ठीक है। फर्स्ट ओनर पेट्रोल प्लस CNG, और CNG पेपरों पे नहीं है। 2008 मॉडल, फरवरी-मार्च मंथ की कार है, अगले महीने इंश्योरेंस भी एक्सपायर है इसका। ठीक है। और फर्स्ट ओनर दे रहे हैं, गाड़ी के टायर भी न्यूली इंस्टॉल्ड है, जैपनीज टायर डले हुए हैं। हाँ जी। एक टायर पर छोड़ के तीनों टायर भी नए डले हुए हैं। 75,000 रुपये की छोटी सी कॉस्ट है, चली हुई है 1.25 लाख, जो चली है जेन्युइन चली हुई है। 1.25 लाख चल चुकी है गाड़ी? 1.25 लाख किलोमीटर चल चुकी है सर। अच्छा ये तो बेसिकली यही फंडा है सर, हमने को मीटर बैक करना नहीं, हमने कुछ करना नहीं, हमने जो चीज़ बतानी है क्लियर बतानी है। तो भाजी बात करते हैं, अगर कोई हमारा भाई मोहित भाई की वीडियो देख के गाड़ी आता है लेने, कितने की देने वाले हो भैया? 73,000 रुपीज़ की दे रहे हैं सर को, इनके साथ डील फाइनल हो गई है, अभी ये लेके जाएंगे सर। नहीं पाजी मैं नहीं लेके अपने घर पे और सर ने किसी बंदे के लिए, अपने घर पे ड्राइवर है कोई, इनको देने के लिए कह रहे हैं मेरे को गाड़ी लेनी है। मेरे भाई लेके जाएंगे, जिनको बजट कम होता है मैं उनके लिए दिखा रहा हूँ। कितना? 1,000-2,000 बस। चले काम करो ना, आपका ना मेरा 65,000 कर दो। देनी नहीं सर पैसे, तो ये तो एक्सचेंज में आई हुई ये गाड़ी। बेसिकली आपकी वीडियो के शूट लास्ट हमारी डस्टर आई थी। हाँ जी। डस्टर के एक्सचेंज में ये गाड़ी ली है। हमारे यहाँ हमने सर्टिफाइड करके देनी है, हमारे यहाँ 2013 मॉडल के ऊपर की गाड़ियाँ बिकती हैं। छोटे मॉडल सर्टिफाइड नहीं होते, वारंटी पंच नहीं होती, इसलिए तो जो है ही एज इट इज़।
ना एक काम करो ना 65,000 ना 75,000, आप सीधे 70,000 की दोगे जो गाड़ी लेने आएगा यार इतना कर देना भाई, इतना तो कर दो यार। जो भी आएगा भाई की वीडियो के थ्रू 73 बोल रहे हैं, कोई 1,000-2,000 रुपये और निकलता होगा वो भी करा ना देंगे। सुन लो, मैं बता रहा हूँ कोई लेने आएगा ना, इसका लास्ट एंड फाइनल प्राइस गया आपको मिलेगी 70,000 रुपये में, ना 1 रुपये कम ना भाई ने कह दिया बात तो फुल चढ़ा दी है। 70,000 रुपये की गाड़ी दी, उसमें कोई नेगोशिएशन नहीं। बाकी सीएनजी लगी, सिंगल हैंड ड्रिवन कार है, 1.25 लाख किलोमीटर चल चुकी है। 1.25 लाख चलिए, 1.25 लाख से एंड अगर पाजी बात भी करते हैं, ये पेट्रोल मॉडल है, पेट्रोल है। हाँ जी, पेट्रोल प्लस सीएनजी। अगर पाजी 2023 तक गए, अगर आप इसको दिल्ली में चलाते हैं तो आप 21 चल रहा है, 21, 22, 23 3 साल के लिए 70,000 इन्वेस्ट कर रहे हो नया, एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है और उसी मॉडल का प्रोडक्ट है। 25-30,000 रुपये की लास्ट स्क्रैप भी हो जाएगी। हाँ, अगर पाजी फॉर एग्जांपल अगर इसको कोई हमारा भाई ठीक भी आता है 10-20,000 और लग जाएंगे, जैसा 10-15,000 में ज़्यादा बोल रहा हूँ, 10-20,000 भी ज़्यादा बोल रहा हूँ, क्यों पाजी सर छोटा मोटा 10-15,000 रुपये लग जाएगा। अगर कहते हम ये बोल सकते हो 10-15,000 ला के ना आप इस गाड़ी को ब्रांड न्यू कंडीशन में बना सकते हो, और पेट्रोल गाड़ी है तभी 3 साल अगर सीखने के पर्पज से चाहिए तो कोई पैसा लगाने की जरूरत नहीं है। अब आपको चाहिए कि बिल्कुल मेरी गाड़ी पे कोई स्क्रैच ना दिखे, तो फिर उसके हिसाब से आपको 10-1,000 रुपये 7-8,000 रुपये पेंट वगैरह कराना पड़ेगा। मतलब लगा लो 5-10,000 में ना गए तो एकदम ब्रांड न्यू गाड़ी मिल जाएगी, जबकि इसमें अभी टायर भी न्यू डाले हैं। टायर तीनों टायर नए डले हुए हैं, बस एक को छोड़ के बाकी ये क्या सिस्टम है भाई, मुझे ये नहीं समझ आया। एक टायर पुराना, 3 वो टायर स्टपनी में भेजा हुआ उन्होंने टायर। हम इतना वर्कआउट नहीं करते इस गाड़ी पे, अब ये होता है तो हम चेंज कराएं या कुछ कराएं, जो आई है एज इट इज़ है ले जाओ। गाड़ी जेन्युइन पड़ी हुई है, कोई फर्स्ट ओनर है, जो चली हुई है 1,30,000 चली हुई है जेन्युइन। बाजी इस गाड़ी के लिए 3 साल के लिए 70,000 पे करना एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है, क्या बोलोगे आप? सर मैं तो आपको एक एवरेज ही निकाल लो, लास्ट पे आप स्क्रैप भी गिराते हो 25 से 30,000 रुपये स्क्रैप मनी बन जाएगी। उसके अलावा सपोज आप ये मेरे से आज गाड़ी ले गए छोटे बजट में, मतलब फॉर एग्जांपल इसका टाइम भी खत्म होता है, तब भी टाइम खत्म होता है, उसके बाद आप 25,000 उसके आराम से हाथ में आई जाएंगे। 25-30,000 रुपये मुझे गाड़ी दे जाओगे, हाँ, प्लस मेरे से ही कोई दूसरी गाड़ी ले जाओगे, उसमें एक्सचेंज बोनस भी मिल जाएगा। आज का जो एक्सचेंज बोनस चल रहा है 15,000 रुपये एक्सचेंज बोनस चल रहा है। कोई भाई आता है मेरे पास अपनी गाड़ी देता है पुरानी, उसके बाद 15,000 रुपये एक्सचेंज बोनस भी मिलेगा उसमें। ओके ठीक है जी, आज का 15,000 रुपये, अब 3 साल बाद 10 होगा, 15 होगा या 20 होगा, उस टाइम मौके पे देखा जाएगा। कहने का एक्सचेंज बोनस भी मिलेगा और प्लस गाड़ी। ओके ठीक है। सो गाइस आई होप आज के व्लॉग में हमने आपको बहुत बढ़िया कलेक्शन दिखाई है, ज़्यादातर सारी गाड़ी फाइनेंस हो जाएंगी इस गाड़ी को छोड़ के। लेकिन यार ये बोलूँगा, अगर किसी को ड्राइविंग पर्पज़ के लिए लेनी है तो गाड़ी ठीक है पाजी। अगर वैसे हम बात करें मैकेनिकली, मतलब ऐसे गाड़ी ठीक है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। मैकेनिकल सर ठीक है, छोटा मोटा आपको अलाइनमेंट बैलेंसिंग बुश वगैरह डलवाने हाँ, ये तो करनी पड़ेगी, मतलब 4-5 हज़ार रुपये मैकेनिकल लगाना पड़ेगा। हाँ, लेकिन ये गए अगर आपको वैसे तो गाड़ी है चलने लायक है, लेकिन यार अपनी तसल्ली के लिए मतलब थोड़ा बहुत यार बैलेंसिंग, इंजन ट्रांसमिशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी। ठीक है, मैं तो इंजन ही है भाजी यार, ये तो छोटी मोटी बैलेंसिंग है तो 500,000 रुपये में हो ही जाती है, इसमें कोई इतना कोई वो भी नहीं, बिग डील भी नहीं है। सो गाइस आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। इसके अलावा भी कोई आपको डिटेल चाहिए आप पाजी से कॉन्टैक्ट कर ले, डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा। एंड बता दूँ, ये एक सिंगल गाड़ी अवेलेबल है। अब मुझे पता है सबसे पहले इसी के लिए फ़ोन खड़केंगे, तो जो लेने में इंटरेस्टेड है जल्दी से आगे मेरे को ये भी बेचनी है, मेरे पास ये एक गाड़ी है टाटा की, जो गाड़ियाँ दिखाई हैं भाई सुन लो, सबसे पहले क्वेरी इसी गाड़ी की आएगी भाई, जो गाड़ी दिखाई थी वाली गाड़ी चाहिए भाई साहब, ये गाड़ी भी आएगी। उसके अलावा टाटा की गाड़ियाँ भी लो। टाटा की मेरे पास जो मैंने आपको टियागो दिखाई है ना ऑरेंज कलर में, हाँ, उसमें व्हाइट कलर भी दे दूंगा। 2 गाड़ियाँ व्हाइट भी खड़ी हैं, उसमें नीचे वेरिएंट भी खड़े हैं। 2 गाड़ियाँ और हैं जो आपकी वीडियो में शूट नहीं हो रही। टाटा की, हाँ, टाटा की 2-3 गाड़ियाँ और भी खड़ी हैं। आप आओ, टाटा का पहले प्रोडक्ट है, वो हॉट प्रोडक्ट है और 0 माइलेज। तो बेसिकली गाइस आज के व्लॉग में हमने सस्ती गाड़ी भी दिखा दी और ब्रांड न्यू कार भी दिखा दी। वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और जल्दी से जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिल जाता है कि कौन सा नए कार का लोग आने वाला है। और यार तुम्हारा मोहित भाई जो है लग्जरी कार्स भी लेके आता है, मिड सेगमेंट भी लेके आता है, SUVs भी लेके आता है, मतलब जिस टाइप की आपकी गाड़ी डिमांड है वो। और बता दूँ, कुछ मेरे भाइयों की बीच में डिमांड आई थी कि सुपर बाइक का व्लॉग नहीं आया, सुपर बाइक का व्लॉग भी जल्द आने वाला है एंड सुपर कार का व्लॉग भी आपके लिए जल्द आने वाला है, जिसमें आपके लिए बेंटले, लैम्बोर्गिनी, फरारी सारी गाड़ी लेके आने वाला हूँ। वेट करना, वो भी हम आपके लिए जल्द लेके आएंगे। सो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में नई कलेक्शन लेके। तब तक दोस्तों बाय बाय।